हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है कुलदीप शर्मा। आज मैं आपको स्टीम प्रेस की सर्विस करना सिखाऊंगा। ये देखिए, ये हौजरी लाइन में स्टीम प्रेस है। तो इसकी स्टीम के लिए एक अलग से डब्बा लगा होता है पानी का। ये देखिए, ये डब्बा लगा हुआ है ऊपर। ये देखिए, इसके अंदर फुल पानी होता है, कम से कम 5 लीटर पानी आ जाता है इसके अंदर। तो इसको आप देख रहे हैं, ये कपड़े पड़े हैं, जैसे कि लोअर टी शर्ट पैंट पे प्रेस होती है, तो इस प्रेस की वर्तों की जाती है वहाँ पे। तो इसके नीचे ये देखिए स्टीम के लिए सुराख दिए हुए हैं, तो ये कवर भी उतर जाता है। तो मैं आपको दूसरी प्रेस दिखाता हूँ साथ की, उसका कवर निकला हुआ है, निकालिए। ये देखिए, ये वही प्रेस है, यहाँ से इसकी स्टीम बन के निकलती है, यहाँ से। तो बिल्कुल पानी की तरह ही पानी ही निकलता है, गर्म होती है, ये इसका प्रेशर बना के निकलता है। तो आज मैं आपको ये प्रेस रिपेयर करना सिखाऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, आज हम रिपेयर कर रहे हैं हैवी ड्यूटी स्टीम प्रेस। तो हम आज इसका एक फॉल्ट रिपेयर करेंगे। तो मैं आपको फॉल्ट का बताता हूँ क्या है इसके अंदर। जैसे कि आपकी स्टीम प्रेस में से वाटर नहीं आ रहा है, यानी कि स्टीम नहीं आ रही है, तो उसका फॉल्ट क्या हो सकता है। आप कैसे अपनी स्टीम प्रेस को क्लीन करके उसका वाटर प्रेशर इंप्रूव कर सकते हैं। ये देखिए, ये हैवी ड्यूटी की स्टीम प्रेस है, यानी कि फैक्ट्री की स्टीम प्रेस है। इसके नीचे ये पट्टी लगी हुई है, तो यहाँ से स्टीम का प्रेशर बाहर निकलता है। पानी इसका ऊपर लगा होता है, जैसे कि आपको मैंने दिखाया था। ये देखिए, आपको पास में करके दिखाता हूँ। तो इसको साफ करने के लिए कभी कभी हमारी स्टीम आनी बंद हो जाती है, तो इसको ठीक करने के लिए ये पेच लगा हुआ है नीचे। इसको खोल के इस पट्टी को साफ किया जाता है और इसको नीचे से साफ किया जाता है, जिससे कि जो सुराख होते हैं, ये सुराख हैं, ये देखिए ये वाले सुराख हैं, ये खुल जाएं और स्टीम दोबारा से आनी स्टार्ट हो जाए। तो मैं आपको ये खोल के दिखाता हूँ कैसे। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, ये पेच लगा हुआ है। ये देखिए, तो पेज को निकाल लेना है खोल के। ये देखिए, ये पेज खुल गया, निकल गया। अब पेचकस की मदद के साथ इसको ऐसे थोड़ा डाल के साइड में ऐसे कर देना है। ये देखिए, ये खुल गया। तो ये देखिए, इसके नीचे 2 सुराख हैं। एक सुराख तो है पेज का, जहाँ पे हम पेज कसेंगे। एक सुराख है पानी का, जो जहाँ से पानी आएगा, स्टीम आएगी उसका। तो मैं आपको ये कवर दिखाता हूँ। ये देखिए, ये हमने पहले देख लिया है कवर का फ्रंट साइड, और अब मैं आपकी इसकी बैक साइड दिखाता हूँ। ये देखिए, ये इसकी बैक साइड है। जो आप ये लाइनें देख रहे हो, ये लाइनें, ये देखिए, इनके अंदर जब पानी आता है तो उसके अंदर जो कार्बन होता है वो इन लाइनों के अंदर जम जाता है, जिसके कारण ये जो सुराग हैं, छेद हैं, बंद हो जाते हैं। तो इनमें से स्टीम नहीं निकल पाती है। तो फॉल्ट ये क्या आता है कि स्टीम नहीं आ रही है या बंद हो गई है, ये फॉल्ट आता है। तो उसको ठीक करने के लिए ये पट्टी निकाल के इसके अंदर जो कार्बन जमी है, ये सुराख बंद है, इनको साफ करना पड़ता है, जिनकी सहायता के साथ कि दोबारा स्टीम आनी स्टार्ट हो जाए। ये सुराख खुल गए हैं, देखिए छेद खुल गए हैं, तो अब इनके अंदर से दोबारा से स्टीम आनी स्टार्ट हो जाएगी। इसको जैसे हमने खोला है वैसे ही फिट कर देना है। ये देखिए, इसको ऐसे ही फिट कर देना है। ऐसा करने से हमारा जो स्टीम का फॉल्ट है वो ठीक हो जाएगा। देखिए, इसको टाइट कर देना है, तो ये वैसे ओके हो जाएगी जैसे पहले थी। ये आपको फॉल्ट बताया है, इसका ठीक करना। ये देखिए, ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।
फ्रेंड्स, मेरा नाम है कुलदीप शर्मा। आज मैं आपको स्टीम प्रेस की सर्विस करना सिखाऊंगा। ये देखिए, ये हौजरी लाइन में स्टीम प्रेस है। तो इसकी स्टीम के लिए एक अलग से डब्बा लगा होता है पानी का। ये देखिए, ये डब्बा लगा हुआ है ऊपर। ये देखिए, इसके अंदर